जय जगन्नाथ मुझे देबाशिष त्रिपाठी। तो फ्रेंड्स आपण फोन में रिंगटोन निहाती भाव सेव करेंगे। आ गोटे रिंगटोन टी आपण फोन में रही रही आप बहुत सारा बोरिंग होगी पुणी जो आउ गोटे नुआ रिंगटोन खोजती से जगह आपको बहुत सारा खोजा पड़े जे कौटा भल रिंगटोन हम ना आपण सांग जदि किए रिंगटोन रखि मागुवे भाई तो रिंगटोन टी भल लगुच मत दे कि मुझे आपको भिडियो एमती एक रिंगटोन आप्लिकेसन कहि से गोटे आप्लिकेसन भितर आपन को बहुत सारा रिंगटोन देखा मिल जान रखु जेते सारा रिंगटोन आपन से एप्लिकेशन भितर पाइबे सबुतिक ए क्लास रिंगटोन एभली साउंड हम आपन भी शुणिले आश्चर्य होजिबे। आ ए एप्लिकेशन भितर आपन जे कोनोसी रिंगटोन को आपन को फोन में सेट करेंगे आ से रिंगटोन को अन्य जी भी शुणिबो आपन को कहबो जे भाई तू ए रिंगटोन टी कोठू आनिलु मते भी दे। तो वीडियो रे आगु को जिबा पूर्व जदि आपन वीडियो पसंद लागिबो वीडियो को निहाती भाई लाइक करेंगे, चैनल को नुआ आसथिले एबे ही चैनल को सब्सक्राइब करी पाकर थिबा ऑल नोटिफिकेशन रे निहाती भाई सिलेक्ट करदेबे जहाँफल कि मुझे जेकोसी वीडियो अपलोड करी आपड़ सर्वप्रथम पाइपर। वीडियोटी पूरा भल से देखते मुझे आगे ये वीडियो रे आपको कहीदे से आप्लिकेसन टी डाउनलोड कर सारापर ता भितर आप रिंगटोन कौ भाई भाव आप निज फोन में सेट करेंगे। से आप्लिकेसन नाम आपको वीडियो लास्ट रे कहीदेवी आपड़ चाहिए प्ले स्टोर रे सर्च कर डाउनलोड करेंगे। आप्लिकेसन टी ओपन कलापर यही भाव में इंटरफेस रहीपर ये आपको बहुत सारा रिंगटोन देखा मिल देखिए ये आप जिते टिके से बाहर आ सबुतिक रिंगटोन पूरा ए क्लास थरे रखिया पूर्वर ये आप जो प्ले ऑप्शन अच्छी थे प्ले करके शुणवे मुझे 100% ग्यारंटी सहित कहूँ जितेटा रिंगटोन आपड़ शुणवे आपको सेते भल लगे कौटा रिंगटोन सेट करेंगे आग आप माइंड सेट करी जाए सेट करूँ कहीं प्रति रिंगटोन शुणा को बहुत भल लगे आपको जोटा भी पसंद लगे खाली क्लिक करेंगे। क्लिक कलापर ये आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाए ये तले आप देखिपे गोटे गार गार होगी म्यूजिक ऑप्शन अच्छी जो क्लिक करेंगे ये आपको आहरी बहुत सारा ऑप्शन आसो आप चाहिए रिंगटोन सेट करेंगे नोटिफिकेशन टोन अलार्म कंटाक्ट अलग अलग लोकों अलग अलग रिंगटोन भी सेट करेंगे। खाली आपको जहाँ दरकार तापर क्लिक कलापर ऑटोमेटिक ए रिंगटोन गुड़ाक आपन फोन रे सेट हो प्ले स्टोर को आसिक जदि लाउड डीजे रिंगटोन्स लिखिकी सर्च करेंगे भल से देखो यही जगह आपको आप्लिकेसन टी मिल जाए एवटू क्लिक करके आप्लिकेसन टी को डाउनलोड करेंगे।